थर्ड एंड फोर्थ हार्ट साउंड के प्रोडक्शन जो है वो हमें पढ़ना है आज। ठीक है। अब देखो, सबसे पहले जो है वो क्या होता है आपको कि जो फर्स्ट हार्ट साउंड होती है वो कब प्रोड्यूस होती है? वेंट्रिकुलर सिस्टोल से पहले, जब ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वेल्व्स जो हैं वो क्लोज होते हैं। सेकंड हार्ट साउंड जब वो कब प्रोड्यूस होती है? जब सेमिल्यूनर वेल्व्स, एट्रियल एंड पल्मोनरी वेल्व जो हैं वो क्लोज होते हैं। अब ये जो प्रोसेस होता है ये पूरा वेंट्रिकुलर सिस्टोल के टाइम पे हो गया। अब जब हम अगर हम मान लें कि ये एक टाइमलाइन है वेंट्रिकुलर डायस्टोल की, तो इसको हम तीन हिस्से में डिवाइड करते हैं: अर्ली वन थर्ड, मिडल वन थर्ड एंड लेट वन थर्ड। ठीक है। अर्ली वन थर्ड में जो है क्या होता है, अब देखो, डायस्टोल जो होता है उससे क्या, उसमें उस टाइम पे क्या होगा, आपका जो वेंट्रिकल होगा, जो वेंट्रिकल होगा इसका जो प्रेशर होगा वो जो है आपका क्या होगा, वेंट्रिकल का प्रेशर डिक्रीज होगा। इससे जो ये मिट्रल वेल्व होंगे वो जो है खुल जाएंगे। मिट्रल वेल्व खुल जाएंगे तो एकदम से ब्लड जो है एट्रिया से वेंट्रिकल में आएगा। इसको हम क्या कह देते हैं? रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग कह देते हैं। ये जब वेंट्रिकल के अंदर आएगा, ठीक है, वेंट्रिकल के अंदर आया, वेंट्रिकल के अंदर आएगा, रैपिडली आएगा, रैपिडली पहले ही, इससे इससे पहले ही वेंट्रिकल के अंदर जो है वो हमारा एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम जो है वो प्रेजेंट है। जब ये रैपिडली आता है तो फिर ये क्या करता है, वेंट्रिकल उस टाइम पे, अगर मान लो हम इसको ऐसे बनाएं, जैसे ही ये आया ब्लड, तो इससे होता क्या है कि वेंट्रिकल ना थोड़ा सा टॉट हो जाता है। डॉट मीन्स थोड़ा सा फैल जाता है, अपनी लिमिट के हिसाब से फैल जाएगा थोड़ा सा, एकदम स्पीड में आएगा तो। लेकिन अब ब्लड आता ही जा रहा है और जो वेंट्रिकल है उसके पास फैलने के लिए अब जगह नहीं है, तो इससे क्या हुआ, जो वेंट्रिकल है वो बिल्कुल टॉट हो गया, मतलब जैसे बिल्कुल टाइट हो गया। तो इससे क्या हुआ, इसमें जो है वाइब्रेशन शुरू हुई, वाइब्रेशन हुई। और ये वाइब्रेशन जो होती है ना, यही होती है हमारी जो साउंड प्रोड्यूस होती है वो S3। ठीक है। रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग की वजह से जो साउंड प्रोड्यूस होती है ड्यूरिंग अर्ली वन थर्ड ऑफ वेंट्रिकुलर डायस्टोल, उसको जो है हम क्या कह देते हैं आपका, उसको हम S3 कह देते हैं। ठीक है। अच्छा, अब देखो, वेंट्रिकुलर डायस्टोल या रिलैक्सेशन बिगिन हुआ, मिट्रल वेल्व्स खुल गए, रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग हुई, वेंट्रिकल रीचेज इट्स लिमिट ऑफ फिलिंग एंड नो मोर ब्लड कैन बी फिल्ड। वेंट्रिकुलर वेल्स जो है वो कैसे हो गए, वॉल जो है वो कैसे हो गई, टॉट हो गई। फर्दर इनफ्लो ऑफ द ब्लड विल कॉज वाइब्रेशन इन द वेंट्रिकल, जिसको हमने क्या कह दिया, थर्ड हार्ट साउंड कह दिया। ठीक है। जो थर्ड हार्ट साउंड होती है वो कैसी होती है, सॉफ्ट पिच की होती है, सॉफ्ट पिच की, सॉफ्ट होती है, लो पिच की होती है। ठीक है। इसको S3 गैलप भी कहते हैं, क्योंकि ऐसा लगता है जैसे घोड़े दौड़ रहे हैं। ठीक है। अच्छा, इसके बाद फिर हम आगे चलते हैं, तो ये जो है अर्ली वन थर्ड पीरियड में जो है हमें क्या मिल गई, वेंट्रिकुलर की थर्ड हार्ट साउंड मिल गई, S3। अब हमने जो है इसको तीन हिस्सों में डिवाइड करा था। मिडिल वन थर्ड जो होता है उसमें क्या होता है, हम पहले वो देखते हैं। मिडिल वन थर्ड में कुछ नहीं होता, इस टाइम पे क्या होता है कि जो हमारे लंग्स थे, जो हमारे लंग्स थे, ठीक है, उनसे जो ब्लड आ रहा था, डायरेक्ट, डायरेक्ट जो एट्रियम्स के अंदर जो है वो ब्लड आ रहा था, ठीक है, ये डायरेक्ट आ रहा था, तो ये डायरेक्ट एट्रियम से फिर जो है कहाँ जाएगा, वेंट्रिकल में जाएगा। ठीक है। तो इस टाइम पे कोई साउंड प्रोड्यूस नहीं होगी। ये होता है मिडिल वन थर्ड में। ठीक है। डायस्टोल के बारे में बात कर रहे हैं। इसके बाद थर्ड, तीसरी जो चीज होती है आपकी, वो जो है क्या होती है, जब एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करता है, एट्रियम जो होता है वो कॉन्ट्रैक्ट करता है। अब एट्रियम अगर नॉर्मल पर्सन में, अगर नॉर्मल पर्सन में जब एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करता है, वापस इसी डायग्राम को बनाते हैं। नॉर्मल पर्सन में अगर एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करता है, ठीक है, तो ब्लड जो है वो कहाँ जाएगा, एट्रिया से वेंट्रिकल में जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती तब। लेकिन अगर किसी भी आदमी का जो वेंट्रिकल है वो जो है स्टिफ है, किसी भी कारण से स्टिफ है, वो खुल नहीं रहा, तो वेंट्रिकल को क्या करना पड़ेगा, ज्यादा प्रेशर लगाना पड़ेगा। ज्यादा प्रेशर लगाएगा, उस वजह से फिर से वाइब्रेशन क्रिएट होंगी, और ये वाइब्रेशन जो है वो फोर्थ हार्ट साउंड कहलाती हैं। ठीक है। अब देखते हैं एक बार,
ये तो हमने पढ़ लिया मिडिल वन थर्ड में। अब ये लेट वन थर्ड जो होता है उसमें क्या होता है देखो। वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, ब्लड इधर आना चाह रहा है, पूरा भर चुका है ऊपर तक, लेकिन ये खुल नहीं सकता। क्यों? क्योंकि स्टिफनेस है। ठीक है, स्टिफनेस है। नॉर्मल पर्सन में जो है ऐसे अगर ये वेंट्रिकुलर फीलिंग होती है इसकी साउंड नहीं आती, लेकिन एबनॉर्मल में आती है। तो in healthy people filling of the ventricular due to atrial contraction is silent. In stiff ventricle, atrium has to contract harder, contract है वो harder and hence producing sound. तो atrial contraction जो है उसके वजह से क्या हो रहा है, साउंड प्रोड्यूस हो रही है। ठीक है, यही थे S3 एंड S4।